हेलीकॉप्टर की ब्लेड्स इतनी तेजी से घूमने के बावजूद हेलीकॉप्टर से अलग क्यों नहीं हो जाती? दरअसल ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि हेलीकॉप्टर की ब्लेड्स में एक छोटा सा लेकिन बेहद जरूरी नट लगा होता है जो हेलीकॉप्टर और ब्लेड्स को एक साथ मजबूती से जोड़कर रखता है। अगर ये नट जरा सा भी ढीला हो जाए तो पूरा हेलीकॉप्टर सीधे नीचे गिर सकता है। इसी वजह से इसे कहा जाता है जीसस नट। ये नट घूमते हुए ब्लेड्स को एक मजबूत लोहे के पोल से जोड़कर रखता है और पूरा रोटर सिस्टम बस इसी पर टिका होता है। इसे किसी सामान्य नट की तरह नहीं बल्कि सैकड़ों पाउंड की ताकत से कसा जाता है। ऊपर से इसमें एक एक्स्ट्रा लॉक और बोल्ट भी लगाया जाता है ताकि ब्लेड्स कभी अलग ना हो। यही पोल हेलीकॉप्टर को हवा में उड़ाता है, इसलिए हर उड़ान से पहले टेक्नीशियन सबसे पहले इसी नट को ध्यान से चेक करते हैं, क्योंकि अगर जीसस नट फेल हो गया तो समझ लीजिए फिर बचने का कोई दूसरा मौका नहीं बचेगा।